अब मित्रों ये देखिए, ये है टेबल फ़ैन और ये देखिए ये है कूलर। दोनों में क्या अंतर है, कौन कितनी ज़्यादा बिजली खाता है। वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें दोस्तों, यहाँ बहुत काम की जानकारी आपको मिलती है। दोस्तों ये जो हमारा टेबल फ़ैन है ये सिर्फ हवा देता है, लेकिन कूलर ठंडी हवा देता है, क्योंकि कूलर में पूरा सिस्टम है, इसमें मोटर लगा है, सब कुछ लगा है। टेबल फ़ैन से कहीं ज़्यादा महंगा कूलर मिलता है। एक कूलर में 2 3 4 टेबल फ़ैन आ जाएंगे। टेबल फ़ैन पोर्टेबल होता है, आपने इस कमरे में उस कमरे में जहाँ मन किया वहाँ ले जाते हैं आप उठा करके। कूलर में ऐसा नहीं है, कूलर में आप पानी भर दोगे फिर भारी हो जाएगा, तो अक्सर लोग कूलर को एक एक रूम में ही रखते हैं। अब बिजली बिल की बात करें, पावर कंजम्पशन की बात करें, तो टेबल फ़ैन जो है वो 40 से 60 वाट का पावर लेता है और कूलर 150 से 300 वाट का पावर लेता है। ठंडक चाहिए तो कूलर बेहतर, थोड़ा बिजली में पैसा बचाना चाहते हो तो टेबल फ़ैन बेहतर।